बहुत दिनों बाद आ चुका हूँ आप सबके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो लेके। तो दोस्तों, आप सबको गेम्स खेलना तो बहुत ज़्यादा पसंद होगा, और अगर बात सांप सीढ़ी की हो तो गेम्स का मज़ा दुगना हो जाता है। इसीलिए दोस्तों, मैं आप सबके लिए सांप सीढ़ी का एक बहुत ही ज़बरदस्त ऐप लेकर आ चुका हूँ। इसमें आपको दो गेम्स मिलते हैं, सांप सीढ़ी और लूडो। तो दोस्तों, अगर आप इस गेम के बारे में सब कुछ जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में अंत तक बने रहें। आपको यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अपने मित्रों के साथ साझा करें और अपने सुझावों को कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। अगर आप हमारे इस चैनल पर अब तक नए हैं तो इस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें ताकि नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप सबको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, ज़्यादा देर ना करते हुए चलते हैं अपनी वीडियो की ओर। तो दोस्तों, सबसे पहले आप सबको महाशिवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। यह त्यौहार आप लोग बहुत अच्छे से मनाएं और भगवान शिव की कृपा आप सब पर बरसती रहे। तो दोस्तों, आप सब लोग हैंड क्रिकेट गेम तो खेल ही चुके होंगे। ये एक बहुत ही ज़बरदस्त गेम है। इसमें आप 20 ओवर यहाँ तक कि 50 ओवर का भी गेम खेल सकते हैं। टीम का नाम भी बदल सकते हैं आप, और बहुत मज़ा आता है इस गेम को खेलने में। लेकिन दोस्तों, ये गेम तो पुराना हो गया। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि अब कोई फ़ायदा नहीं है इस गेम को खेलने का, प्रीमियम मांगता है 100 रुपये में। इसलिए हैंड क्रिकेट के डेवलपर ने एक नया गेम लॉन्च कर दिया है जिसका नाम है लूडो। आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने तो सांप सीढ़ी के बारे में बताया था वीडियो के स्टार्टिंग में, तो मैं लूडो के बारे में क्यों बात कर रहा हूँ। दोस्तों, इस गेम का नाम लूडो है, लेकिन इसमें आपको दो गेम्स मिल जाते हैं, लूडो और सांप सीढ़ी। और दोनों ही गेम्स बहुत ज़्यादा मज़ेदार हैं। लेकिन आज मैं आप सबको सांप सीढ़ी के बारे में बताने जा रहा हूँ। लूडो के बारे में मैं आपको किसी और वीडियो में बता दूँगा। तो दोस्तों, ये अभी तो टेस्टिंग मोड में है। 10 मार्च को ये ऑफिशियली लॉन्च हो जाएगा प्ले स्टोर पे, लेकिन आप अभी भी इस गेम को डाउनलोड कर सकते हैं। इसका नाम है टेक्टाइल मिनी लूडो। आप हैंड क्रिकेट सर्च करेंगे और जो कंपनी का नाम आता है उस पर क्लिक करेंगे तो आपको टेक्टाइल लूडो बोर्ड गेम मिल जाएगा। आप इस गेम को इंस्टॉल कर सकते हैं। इस गेम को इंस्टॉल करने के बाद आपको अपनी आईडी यहाँ पे साइन इन करनी पड़ेगी और आप दोनों गेम्स का मज़ा ले सकते हैं। आपको दोनों ऑप्शंस मिल जाएंगे यहाँ पे, लूडो और स्नेक एंड लैडर। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं लूडो गेम में और सीख लेते हैं कि हम लोग सांप सीढ़ी गेम किस प्रकार खेल सकते हैं, वो भी एक्सेसिबल तरीके से एकदम। Home. One UI home. Weather. New Delhi. Current temperature 21. Arizona. Page search. Page 2 of 2 selected. Page Arizona screen recorder. Page 1 of 2 not. Page 1 of 2 selected. Ludo. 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 ये देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं कि अब हमारा लूडो ओपन हो चुका है। Select game to play. यहाँ पे आ रहा है सेलेक्ट गेम टू प्ले। आप कौन सा खेल खेलना चाहते हैं। Ludo. पहला ऑप्शन है लूडो, Snake and ladder. दूसरा ऑप्शन है स्नेक एंड लैडर। दोस्तों, ये जब लॉन्च हुआ था तो इसमें केवल लूडो ही था, आप लूडो ही खेल सकते थे। लेकिन इसमें सांप सीढ़ी गेम को भी इंटरेक्ट कर दिया गया है। तो दोस्तों, मैं इस पे क्लिक करता हूँ, स्नेक एंड लैडर पे। Ludo. अब हमारा स्नेक एंड लैडर गेम ओपन हो चुका है। Shivam Sharma level 1. इस पे क्लिक करके आप स्टैट्स देख सकते हैं, आपने कितने मैचेस जीते हैं और आप कितनी बार फर्स्ट आ चुके हैं, कितनी बार सेकंड आ चुके हैं, ये सब देख सकते हैं आप इस पे क्लिक करके। Explore button. एक्सप्लोर पे क्लिक करके आप इसकी सेटिंग में जा सकते हैं और इनके सोशल मीडिया अकाउंट्स को फॉलो कर सकते हैं। इनका यूट्यूब चैनल है, आप ज्वाइन कर सकते हैं यूट्यूब चैनल। बहुत कुछ है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ, इसमें जाके देखने से कोई फ़ायदा नहीं है। इसमें आपको कस्टम साउंड का भी फीचर मिल जाता है। आप अलग अलग चीज़ों के लिए अलग अलग साउंड लगा सकते हैं डाउनलोड करके। कस्टम साउंड जैसे आपको हैंड क्रिकेट में मिलता है, आप आकाश चोपड़ा की कमेंट्री लगाते हैं डाउनलोड करके यूट्यूब से, उसी प्रकार आप लूडो और स्नेक एंड लैडर के लिए भी साउंड
लगा सकते हैं। Official launch. March 10th, 2025 selected. इसमें लिखा है 10 मार्च को ये लॉन्च हो जाएगा ऑफिशियल रूप से। Play versus robots. Play versus AI robots. पहला ऑप्शन है रोबोट के साथ खेलने वाला, Play local multiplayer pass and play with your friends. ये है लोकल मल्टीप्लेयर। आप ऑफलाइन खेल सकते हैं। अगर आपके पास फ़ोन है और लोगों के पास फ़ोन नहीं है तो आप उनका टर्न जब आए तो उन्हें फ़ोन दे सकते हैं और खेल सकते हैं बहुत लोगों के साथ एक ही जगह बैठ के। Play online multiplayer. Play with online players. इसमें आपको बहुत सारे रूम्स मिलते हैं, आप उन रूम्स में ज्वाइन हो सकते हैं और खेल सकते हैं बहुत सारे रियल प्लेयर्स के साथ, और अपना रूम आप खुद बना सकते हैं। इस पे मैं क्लिक करके देखता हूँ और मैं आपको बताता हूँ कि रूम कैसे बना सकते हैं हम लोग। Ludo. Loading. Back but custom room. Refresh rooms button. Create new room button. ये है क्रिएट न्यू रूम का ऑप्शन। Verance in 1 joiners active. 11:58 p.m. ये एक रूम है, Join. Renew man to 3 joiners active. 11:57 p.m. इसमें 3 लोग ज्वाइन कर चुके हैं। इसमें भी मैं ज्वाइन हो सकता हूँ, लेकिन मुझे ज्वाइन होना नहीं है। मैं आपको रियल प्लेयर्स के साथ खेल के तो मैं नहीं दिखा सकता क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा ना, इसीलिए। Join. Create new room button. क्रिएट न्यू रूम पे मैं क्लिक करता हूँ। Ludo. Exit. Send chat history button. Manage share. Shivam Sharma entered the lobby. House A. यहाँ पे 4 ऑप्शंस हैं, हाउस ए बी सी डी। आप रहेंगे हाउस ए में और हाउस बी सी डी में जो आएगा उसे आप ले सकते हैं। आप 3 लोगों को ले लीजिएगा या फिर आप एक इंसान को भी ले सकते हैं और गेम को स्टार्ट कर सकते हैं। और उसके बाद जब आपके चलने का समय आएगा तो रोल ए डाइस ऑप्शन आपको मिल जाएगा और टीटीएस बता देगा कि आपका टर्न आ गया है। जिन्हें ये गेम खेलना नहीं आता है उन्हें मैं बता देता हूँ कि इस गेम को खेला कैसे जाता है। आपको 100 अंक तक पहुँचना होता है। जो 100 अंक तक पहुँच जाता है वो फर्स्ट आ जाता है, और जो दूसरी बार में पहुँचता है वो सेकंड आता है, जो तीसरी बार में पहुँचता है वो थर्ड आता है। बीच में आपको सांप मिल जाता है और बहुत सारी सीढ़ियाँ मिल जाती हैं। सांप अगर आपको मिल जाएगा तो आप बहुत ज़्यादा नीचे पहुंच जाइएगा। मतलब मान लीजिए आपको सांप मिल गया है 16 पे, तो 16 पे जब सांप मिलेगा तो आप 7 पे पहुंच जाइएगा और आपको फिर से चल चल के 16 पे आना होगा। और आपको अगर सीढ़ी मिल जाएगी तो आप बहुत ज़्यादा ऊपर पहुंच जाइएगा। जैसे 16 पे सीढ़ी मिल गई तो आप डायरेक्ट 30 पे पहुंच सकते हैं। तो सांप सीढ़ी का खेल बहुत ज़्यादा मज़ेदार है, लेकिन मैं आपको रियल प्लेयर्स के साथ खेल के नहीं दिखा सकता हूँ। इसी तरह आप रूम बना सकते हैं और अगर कोई आए तो आप उसे रूम में ले लीजिएगा और स्टार्ट गेम पे क्लिक कर दीजिएगा। एकदम एक्सेसिबल लूडो है, एक भी इनएक्सेसिबल ऑप्शन नहीं है इसमें। लूडो और सांप सीढ़ी दोनों ही गेम्स एक्सेसिबल हैं। अब मैं आपको रोबोट्स के साथ कैसे खेला जाता है ये बताता हूँ। Exit room. Exit room. Do you no? Yes. Ludo. Loading. Back custom refresh. Create. Loading. Join. Package Coomer. Join. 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 Shivam Sharp. Join. Canary Pulp. Join. Osip. Join. Create. Refresh room. Custom rooms. Back button. Blue play online multiple. Play local multiplayer pass and play versus robots. Play versus play versus play. Select item 1 of 31 robot combo box. यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा कि कितना रोबोट होगा आपके गेम में, 1 या फिर 2 या फिर 3 या फिर 4। तो मैं एक ही रहने देता हूँ, मैं रहूँगा और एक रोबोट रहेगा। Start game. आप चाहें तो 4 रोबोट भी सेलेक्ट कर सकते हैं जाके इसमें, लेकिन मुझे नहीं करना है। मैं स्टार्ट गेम पे क्लिक करता हूँ। Ludo. Roll a dice. Roll a dice button. You got 3. Shivam Sharma moved from 1 to 4. Robot B's turn. Robot B got 3. Robot B moved from 1 to 4. Shivam Sharma turn. Robot B. Roll a dice. 16, 46, 49, 62, 64, 74, 89, 92, 95, 99. ये देखिए दोस्तों, इसने बता दिया कि सांप आपको कहाँ कहाँ पे मिलेगा, 16 पे, 46 पे, 99 पे। और अब मैं आगे स्वाइप करता हूँ और देखता हूँ क्या ऑप्शन आ रहा है। अभी मेरा टर्न है लेकिन मैं इसे खेल नहीं रहा हूँ, मैं आपको दिखाने के लिए बस बता रहा हूँ कैसे खेला जाता है इसे। Ladders are at 7, 8, 15, 21, 28. First manage sounds and announcements button. सीढ़ी है 7 पे, 15 पे,
ये सब कुछ बता देता है, एकदम बहुत ज़्यादा अच्छा गेम है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको ये गेम बहुत अच्छा लगा होगा। आप इस गेम को ज़रूर खेलिए, आपको बहुत मज़ा आएगा, बहुत ज़्यादा मनोरंजन प्रदान करता है ये गेम। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ साझा करें, और अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो अबाउट पेज पे ज़रूर विजिट करें। तो दोस्तों मिलते हैं फिर कभी, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।